कभी कभी जिंदगी हमें याद दिलाती है लाइफ इज रियली टू शॉर्ट। हम छोटी छोटी बातों को इतना दिल पर ले लेते हैं कि मुस्कुराना ही भूल जाते हैं। कल की टेंशन, कल की गलतियां और आने वाले कल का डर। संस्कृत में एक भाव है अनित्य, मतलब सब कुछ टेम्पररी है। हर दुख, हर प्रॉब्लम एक दिन गुजर जाती है। इसलिए हर बोझ को हमेशा साथ लेकर चलना जरूरी नहीं। कभी कभी बस सांस लो, स्माइल करो और धीरे से मूव ऑन कर जाओ। क्योंकि जिंदगी का असली राज ये नहीं कि कितनी प्रॉब्लम्स थी, बल्कि ये है कि कितनी बार तुमने उनके बावजूद मुस्कुराना नहीं छोड़ा।